किसान साथियो ये चार साल पुराना ताइवान पिंक का बारा बाई छे पर लगा हुआ बाग है कृपाल सागर राहु में इस पर हमने पिछले साल बर्षात की फसल ली थी और बंपर फसल आई थी इतनी फसल कि हमसे तोड़ी भी नहीं गए थी इस वर्ष हमने इसमें सरदी की फसल लेने का निश्चे किया था और हमने इसमें फरवरी से पानी बंद कर दिया था लेकिन हमसे एक गलती हो गई कि जो हमारे पानी देने वाला था उसे हमने कहा कि इस फार्म के दूसरे अम्रूद में पानी दे दो उसने गलती से इसमें भी पानी चला दिया पानी चलाने का क्या हुया कि ताओ खतम हो गया और पोधे ने तुरंत जो है न नई कलिया शुरू कर दी आप ये देखे ये नई फुटान आई है बिलकुल नई है और जब नई फुटान आती है तो आप देखेंगे इसमें कलिया भी आती है ये कलिया आ गई है अब हम बरसात की फसल नहीं लेना चाहते वो लेट होगी और हम सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे इस परकार के अनेक प्रशन मेरे पास किसान भाइयों द्वारा आते भी रहते हैं तो मैं ये बताता हूं कि अभी आप इस बरसात की फसल को कैसे control करोगे कैसे व्यवस्थित करोगे और सरध्यों की फसल किस परकार लोगे पहला काम कि इसमें 20% यूरिया का स्प्रे करना ए 20% का मतलब ये हुआ कि एक लीटर में 200 ग्राम यानि कि आपको 100 लीटर पानी में 20 किलो यूरिया मिलाना है और इसमें आपको इस्टीकर भी मिलाना है इसका इस्प्रे कर दीजिए चुकि हमारे पास समय कम बचा है और जब आप इसका इस्प्रे करेंगे तो ये कलियां सब जल जाएंगी यानि ये खतम हो जाएंगे और हमारा पोधा समझ जाएगा कि मैं डॉर्मेंट में जाने वाला उसके तुरंत बाद अगले ही दिन या उसी दिन इसमें आप जुताई करिए जैसे मेरा ये खेथ है मैं इसमें पहले रोटावेटर चलवाँगा उसके बाद मैं इसमें टीलर चलवाँगा उसके दस दिन बाद आप इसमें फिर एक बार गहरा टीलर चलवाईए कि जिससे जो नमी होगी तो पोधा लेता रहेगा और यह कलिया फिर नीकलती रहेगी इसके बाद आप साथ मई के बाद आप कभी भी इसमें कटिंग कर सकते हैं जो कटिंग का बताया विया है मैं इस पर कटिंग करूँगा इसको यहां से काट दूँगा और इस पोधे को थोड़ा छोटा करूँगा यहां से भी काटूगा मैं इसको जब मैं इसकी कटिंग करूँगा तब भी आपको वीडियो दिखाऊंगा तो किसान साथियो आप भी ये काम करें अगर गलती से आपके पोधों में पानी आ गया है या कहीं बरसात हो गई है या आप पहला कारिये भूल गए हो जब मैं कटिंग करूँगा तब भी आपको वीडियो दिखाऊंगा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट में अवस्य बताएं धन्यवाद नमस्कार जै हिंद जै भारत अबंड़ अ